साथियों नमस्कार। मैं सुनील, न्यूरोथेरेपिस्ट, योग ट्रेनर। कई बार देखते हैं कहीं घूमने जाते हैं या हमारे परिवार में किसी सदस्य जब सोते हैं तो खर्राटे शुरू हो जाते हैं, तो जिसके कारण नींद बड़ी डिस्टर्ब हो जाती है। उसके लिए साधारण सा पॉइंट सिखाने जा रहा हूँ। न्यूरोथेरेपी पॉइंट है थाइमस प्लस चेस्ट। उसमें क्या करना है, अपनी जो बाजू है उसके नीचे ऐसे हाथ सीधा करके बगल में ऐसे लकीर मारेंगे सीधा, और यहीं से चिन्ह से ऐसे लकीर मारेंगे सीधा, तो जो सेंटर पॉइंट बनेगा बिल्कुल कह सकते हैं निपल के बिल्कुल बीचों बीच में, ठीक ये हमारा थाइमस का पॉइंट है। तो हमने लेफ्ट हैंड से इसको ऐसे करके इतने हिस्से में 12 बार रब करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। लेफ्ट साइड किया, ऐसे ही लेफ्ट चेस्ट पर फिर 12 बार रब करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। फिर इसके बगल में ऐसे रब करना। 1 2 3 4 5 6 7 8 एज टी सी। अब राइट साइड सेंटर में 12 बार। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ऐसे ही राइट साइड 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ऐसे ही बगल में 8 बार। 1 2 3 4 5 6 7 8 एस टी सी। फिर 12 12 8 12 12 8। केवल एक बार ही करेंगे और इसको 10-15 दिन करते जाएंगे, तो जिनको खर्राटे आते हैं सोते समय वह बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।